wondering what I've done wrong. हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। होपफुली आप लोग सब अच्छे होंगे और काफ़ी दिनों बाद मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। आजकल ब्लॉग प्रॉपर टाइम पे नहीं जा पा रहे हैं और आज का मौसम, आज तो बिल्कुल भी धूप नहीं है, बिल्कुल भी। और अभी तक मैंने अपने सिर पे कंघी भी नहीं की। ऐसे जाएंगे, आज जाएंगे सिलेंडर लेने। तो फिलहाल अपन जाएंगे अभी सिलेंडर लेने। क्या चला भी चला तो मैं घुमाए ले आए एकदम मस्त क्लास। और कैस कब आया? कल। पहले तो ये घूमता है, शादी में जाएगा, रात भर जगेगा, फिर घर पे आके सोएगा, फिर पता ही नहीं लगता घर पे है। जब तक इसकी नींद पूरी होती फिर चल लेता है। तो फिलहाल अब जाएंगे। आज बारिश हो जाए, रास्ते में मज़ा आ जाए। और आज है संडे, आज हम हॉस्पिटल नहीं गए। वैसे जाने का फुल प्लान था बट पापा ने मना कर दिया था। उठ का 8 बजे उठ के हम जा नहीं सकते। वैसे 8 बजे उठ के हम जा सकते हैं ना, हाँ आप लोगों को पता है हम जा सकते हैं, बट हमें मम्मी को नहीं पता हम 8 बजे उठ के जा सकते हैं। कितने जा रहे हैं? 5,000। 5,000 का एक सिलेंडर कोई खरीदे तो बताए। ठीक, तो फिलहाल इतने रुपए मिल गए। आज गरम गरम समोसे और कोल्ड ड्रिंक, मज़ा आ जाएगा। पता, पिछली बार में बारिश हो रही तो मम्मी का मन था, अभी तक नहीं आ पाए। अब आज हम घर पे हैं तो मम्मी की ख्वाहिश हम पूरी करेंगे। चलो चले चलो। आज मस्ती से तबाही मचाते हुए बारिश में। सही रहा भाई, गाड़ी लेके आए, वरना आज इतना तगड़े वाले भीगते ना। और सोच रहे थे नहा लें, बट जब फोन और रुपए वगैरह जेब में हो ना तब नहाने की इच्छा नहीं करती है ना। अबे हाँ, घर पे होते तो मजा आते। मोटरसाइकिल से तो और मजा। और हम लोग जो एक दिन याद है हम तुम गाड़ी देखने आए थे एजेंसी पे, तब बारिश में ही आए थे। जब हम लोग वैगो देखने आए थे तब भी बारिश में ही आए थे। और बारिश में, और जिस दिन लेने गए थे उससे एक दिन पहले ही बारिश हो रही थी। फिलहाल समोसे का वेट कर रहे हैं। आगे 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 समोसा आगे बोलना। आगे कुछ नहीं दिख रहा भाई, समोसे लिए गर्म है। ठीक है ना। जूस दे दो अनार को। जूस अनार का, अनार का, अनार का एक गिलास, एक गिलास। भैया पैक कर दियो, पैक कर दियो, पैक। बिल्कुल भैया, अपन मस्ती में घूम घाम के आ गए और मम्मी को समोसे जो लेके आए थे बिल्कुल पसंद नहीं। और सबसे बढ़िया हुई, मेरी गाड़ी पूरी धुल गई, इतनी गंदी थी, सब धुल गई। फिलहाल अब बुलाते हैं कैश को, देखते हैं कि क्या कर रहा है। A few moments later. तो फिलहाल टाइम, मेरा गाड़ी अभी भी ऑफ है। तो फिलहाल टाइम लगभग हो रहा है 6 बज रहे हैं। और भाई साहब 6 बजे लगता है सर्दियों के 5 बज रहे हैं। फिलहाल मैं गया था बहुत ही ज़रूरी काम, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम से, तब मेरा काम करने का बहुत ज़्यादा वो मन था, जो इस काम से मैं गया था। बट वो काम हो तो गया है, मतलब परमिशन मिल गई है, बट अब मेरा मन नहीं हो रहा है वहाँ का मैनेजमेंट देख के वो काम करने का। फाइनली अपन घर पे आ गए हैं। बस थोड़ी बहुत खुशी हुई आज का काम करके। कैश खड़ा है बाहर, आज दिख रहा है। तो फिलहाल आज कैश मिला। बड्स रख दे, अभी उस ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएंगे, रख उसमें। अभी इसमें आवाज ना भाई, कनेक्ट है तो तुम कनेक्ट है, मैं तो पता हो जाता। 5 मिनट ना लगा, वो 5 मिनट तो बहुत। क्यों छेड़ रहा है मेरी चीज? हम छेड़ है जो देख रहा है कद्दई बात है। आज कद्दई रखे ही तो हैं। आज मैं आया, कल आ गया था शाम को, कितने 5 बजे आ गया था, शादी करके अटेंड करके। जो सामने रहते हैं भैया, उनकी बुआ। आज कैसे इंग्लिश बोल रहा है? अटेंड करके भैया बोल तो नेका तो सर यही भैया को, भैया का सर है ना नेका।
अरे ना आज अभी आपने देखा था मैं जैसे आ रहा था, आज मुझे अभी थोड़ी देर पहले बाहर मेल आई है। देखो सोए के आज पता कितने बजे उठा? 1 बजे। मम्मी ने मारो ना। कल सोए गए थे 5 बजे, कल दिन में ही सोए गए, जितने कन आए थे कपड़ा फेंके और सोए गए बस। अबे उठे कहे 3 रातें जगू बड़ी मस्त। मैंने कहा था ये रात में जगता है, रातों में फिर घर पे आता, फिर पूरे दिन सोता, फिर चला जाता है, इसलिए मुझे दिखता ही नहीं है। वही बात आप ये अपने मुंह से कह रहा है। और पानी बनाया नहीं तूने? हाँ भाई बहुत तगड़ी बारिश हुई, बहुत तगड़ी, जैसे आपने देखा ना। हमें नाले वाले के सिलेंडर उठाए हुए अपन चले गए गिल्ले गिल्ले। सिलेंडर भाई में रखो, उठा लिया। हम ना यार अब कतई उठाए। जैसे अब मैं इसे ऑफर दे रहा हूँ, सिलेंडर गाड़ी में रखा, उठा के अंदर रख दे। हमें नाले वाले का फिर दोस्त ने उठवा ले गई और वे गए फिर नाले वाले गए। अभी मैं कुछ पर्सनल काम से गया था वहाँ, तू क्या करता? हम देख ले क्या पर्सनल काम होता। और रिवीजन किया टेबल्स का? नहीं किया अभी तक रिवीजन। उस दिन तो तू ब्लॉग में कह रहा था मैंने रिवीजन कर लिया। तुमने कहाँ देख लो ब्लॉग में? एडिट तो मैंने ही किया था, है ना? मैं तो कल बता। कल मैं सुना दूंगा इन्हें 20 तक नहीं, अब 25 तक सुनाऊंगा। जैसे आप लोगों के सामने ये कह रहा है कि कल सुबह नहीं, कल तो मैं हॉस्पिटल जाऊंगा, हॉस्पिटल से आने के बाद 2 बजे के बाद 2 बजे के बाद ये मुझे 20 जितनी भी मैं सुनूं 25 के बीच में 3-4 टेबल जो भी सुनूंगा बड़ी बड़ी वो इसे सुनानी पड़ेंगी। और अगर एक भी अटका वर्ड तो ये पिटेगा। सो भी चप्पलों से नहीं, मुर्गा बनाऊंगा प्लस इसे पीटूंगा आपके नहीं सामने। मुर्गा नहीं जो होगा देखा जाएगा, इसलिए बहुत अच्छे से रिवीजन करना। और वैसे ही बारिश होती तो कहीं जा नहीं सकते, तो पढ़ के बैठ के पढ़ा करते, हम पढ़ रहे थे। आज मैं सुबह भी पढ़ा और इवनिंग में भी पढ़ा। मैं भी पढ़ रहे थे ना सोए रहे थे, पढ़ रहे थे ना सोए रहे थे। थे। फाइनली ब्लॉग को एंड करने का टाइम आ गया है। अब करते हैं ब्लॉग को एंड, मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग। कल का वेट है, कल कैश को देखना है कि क्या इसकी सिचुएशन रहती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना एंड हिट द लाइक बटन। तब तक के लिए बाय।